फ्रिज की रिक्वायरमेंट है आपको, पुराने फ्रिज से आप परेशान हो चुके हो, तो आप हमारे पास विजिट कर लीजिए। फ्रिज बहुत ही सस्ते में, ऑनलाइन से आपको बहुत ही सस्ते में मिलने वाले हैं फ्रिज। सिंगल डोर, डबल डोर, साइड बाय साइड हर तरह के फ्रिज हमारे पास अवेलेबल है। इवन मिनी फ्रिज भी हमारे पास अवेलेबल मिल जाएंगे, डीप फ्रीजर हमारे पास अवेलेबल मिल जाएंगे। हर प्रकार के फ्रिज आपको मिलने वाले हैं। स्टार्टिंग कितने से होती है? मात्र 10,990 रुपए से स्टार्टिंग हो जाती है हमारे पास फ्रिज की। फ्रिज आप देख लीजिए, ऑल ब्रांड अवेलेबल मिलेंगे, तो इजी EMI ऑप्शन भी अवेलेबल है। फटाफट से विजिट कर लीजिए। SLG इलेक्ट्रॉनिक्स इंदिरापुरम।